नमस्कार, आप देख रहे हैं दृष्टि न्यूज। तमाम खबरों के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। पिछले 2 दिनों से विदिशा और बेतवा नदी के ऊपरी क्षेत्र रायसेन भोपाल में हो रही लगातार बारिश की वजह से बेतवा नदी का जलस्तर एक बार फिर से बढ़ गया है। चरण तीर्थ के पुराने सड़क पुल पर पानी आने वाला है। वहीं अभी बताया गया है कि भोपाल के डैम के गेट खोले जाने के बाद जलस्तर फिर से एक बार बढ़ने वाला है और ऐसे में विदिशा के तमाम घाटों और घाट के नजदीक नदी के पास रहने वाले रहवासियों को अलर्ट भी जारी किया है। विदिशा में भी घाटों पर होमगार्ड, एसडीआरएफ के गोताखोरों को तैनात किया गया है। किसी भी अप्रिय घटना से निपटने के लिए पूरी तरह से तैयारी की गई है।